नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल हेल्थ टेक पे। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे हनी टॉस कफ सिरप के बारे में। फ्रेंड्स, हनी टॉस कफ सिरप ये डाबर कंपनी के द्वारा बनाया जाता है और इसके मार्केट प्राइस की बात करें तो फ्रेंड्स ये 85 रुपये में मिल जाता है और ये 100 ml की पैकिंग में आता है। फ्रेंड्स, इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान हैं, फ्रेंड्स पूरी जानकारी देंगे, कृपया वीडियो को पूरी देखें। तो फ्रेंड्स, हनी टॉस सिरप ये कफ और खांसी के लिए बहुत ही बेहतर सिरप है। फ्रेंड्स, ये सिरप आपको हर एक मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगा और आप कहीं से भी ले सकते हैं। फ्रेंड्स, आइए इसके बारे में थोड़ा विस्तार से जानते हैं। तो फ्रेंड्स, इससे पहले बता दें कि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा लें फ्रेंड्स, ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे और आपको दवाओं के बारे में जानकारी मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं हनी टॉस सिरप के कंटेंट के बारे में। तो इसमें फ्रेंड्स हनी, तुलसी, मुलेठी, शुंठी और बनस्पा इन सब औषधियों से मिलकर ये बना होता है, जो कि बहुत ही बेहतर फार्मूला है फ्रेंड्स कफ और खांसी को दूर करने के लिए। ये पूरी तरह से आयुर्वेदिक है फ्रेंड्स और इसके साइड इफ़ेक्ट बिल्कुल भी नहीं है। फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं इस सिरप के डोज के बारे में। तो एक एडल्ट व्यक्ति इस सिरप को 10 ml दिन में 3 से 4 बार ले सकते हैं और बच्चे जो कि 5 साल से ऊपर हैं और 10 साल से नीचे हैं उनको 5 ml दिन में 3 से 4 बार दे सकते हैं, या अपने डॉक्टर के परामर्श के अनुसार। फ्रेंड्स, इस सिरप को लेने से पहले अपने डॉक्टर से राय ज़रूर ले लें ताकि आपको डोज के बारे में अच्छी तरह से जानकारी मिल सके। एक बात का ध्यान रखें फ्रेंड्स कि इस सिरप को ओवरडोज न लें, नहीं तो कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस सिरप के साथ ये छोटा पैकेट हार्ट सिप आता है, जो कि इस समय इसके साथ फ्री में मिल रहा है। इस हार्ट सिप को फ्रेंड्स 100 से 125 ml गर्म पानी में मिला के पी सकते हैं, जिससे खांसी और कफ से राहत मिलती है। फ्रेंड्स, इसे दूध और चाय में भी मिला के पी सकते हैं। तो इस तरह से इसका यूज़ किया जाता है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें और हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, ताकि आने वाली हमारी हर वीडियो आपको मिलती रहे और दवाओं के बारे में जानकारी मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।